ये देखिए दार्जिलिंग हिमालयन रेलवेज़ का फेमस टॉय ट्रेन जो पहाड़ों के बीच धीरे धीरे अपना सफ़र करता है। भले ही इसका स्पीड बहुत स्लो है, लेकिन इसका चार्म बिल्कुल ही अलग है और ये दार्जिलिंग का हिस्ट्री और हेरिटेज का भी एक बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट है। अभी हम रुके हैं एक रेस्टोरेंट में लंच के लिए। वहाँ के बालकनी से जो व्यू है ना, पूरा बादल और दूर दूर से दार्जिलिंग का ये कलरफुल हाउसेस सच में बहुत ही अच्छा लग रहा है। हम निकल ही रहे थे तभी मुझे दिखे एक चूड़ी वाले भैया। उनको देख के सच में बचपन की याद आ गई।